नमस्कार दोस्तों, महाकाल टेक्नोलॉजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर में जाइए, फिर रिंगटोन मेकर टाइप कीजिए। इसके बाद जो पहला वाला ऐप है उसे डाउनलोड कर लीजिए। 4.3 की इसकी रेटिंग है। ये इंस्टॉल हो रहा है अभी। अभी इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद जिस भी सॉन्ग को आपको रिंगटोन के रूप में रखना है उसे सिलेक्ट कर लीजिए। एडिट ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जहाँ से आपको रखना है और जहाँ तक रखना है सिलेक्ट कर लीजिए। मैं इसे यहाँ तक रखना चाहता हूँ। अब सेव ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और इसे सेव कर लीजिए। अब ये सेव हो गई है। अब आपकी रिंगटोन आप एचडी कार्ड में जाकर चेक कर लीजिए। मेमोरी कार्ड सिलेक्ट कीजिए। फर्स्ट वाला फोल्डर है इसमें रिंगटोन्स में। आप देख सकते हैं ये यहाँ पर सेव हो गई है आकर। थैंक यू दोस्तों हमारे वीडियो को देखने के लिए। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।